ये तो हमारी तरफ ही आ रहा है। ആഫ്രിക്കയിൽ നിന്ന് അടിമപ്പണിക്കായി ആളുകളെ കൊണ്ടുവന്നിരുന്നു. അപ്പോൾ അവർക്കായി ഹെയ്ത്തി, സെൻട്രൽ അമേരിക്ക തന്നെ ഹെയ്ത്തി എന്ന് പറഞ്ഞ ഒരു സ്ഥലത്താണ് അവർ താമസിച്ചിരുന്നത്. പ്ലാന്റേഷൻ സ്ഥലത്ത് പണിക്ക് വേണ്ടിയൊക്കെയാണ് അവർ കൊണ്ടുവന്നിരുന്നത്. എന്നാൽ അവിടുത്തെ ചുറ്റുപാടും ബാക്കി സാഹചര്യങ്ങളൊക്കെ കൊണ്ട്, വൃത്തിഹീനമായ സാഹചര്യത്തിൽ ജീവിക്കുന്നത് കൊണ്ട് അവർക്ക് പല രീതിയിലുള്ള അസുഖങ്ങളും പിടിപെട്ടു. കുറേ പേര് മരണപ്പെട്ടു. അപ്പോൾ എന്ത് സംഭവിച്ചെന്ന് വെച്ചാൽ, അവരുടെ ഒരു നേതാവ് ഉണ്ടായിരുന്നു, ആ അടിമകൾക്കിടയിൽ തന്നെ ഒരു നേതാവ് ഉണ്ടായിരുന്നു. അദ്ദേഹം ദുർമന്ത്രവാദിയായിരുന്നു. ഇതൊക്കെ ഒരു സങ്കല്പം മാത്രമാണ്. അപ്പോൾ ആ ദുർമന്ത്രവാദി പണിയെടുക്കാൻ ആളുകൾ കുറഞ്ഞു. അപ്പൊ അദ്ദേഹം എന്ത് ചെയ്തു എന്ന് വെച്ചാൽ, അദ്ദേഹം ഒരു മന്ത്രജലം ഉണ്ടാക്കി ഈ മരിച്ചു കിടക്കുന്ന ശവങ്ങളില്ലേ അവരുടെ രക്തത്തിലേക്ക് ഇത് തളിച്ചു കൊടുത്തു. കുറച്ച് മുറിച്ചിട്ടാണെങ്കിലും ഇങ്ങനെ തളിച്ചു കൊടുത്തു. അപ്പോൾ അവര് ജീവിച്ചു വന്നു. അങ്ങനെയാണ് ജീവശവങ്ങൾ, അല്ലെങ്കിൽ ജീവിക്കുന്ന ജീവനുള്ള ശവങ്ങൾ എന്ന് സോംബീസിന്റെ സങ്കല്പം തുടങ്ങുന്നത്. പിന്നീട് ഇത് ദൈവത്തിനെതിരാണ് എന്ന് മനസ്സിലാക്കി ബാക്കിയുള്ള അടിമകൾ തന്നെ എന്ത് ചെയ്തു, അദ്ദേഹത്തെയും അദ്ദേഹത്തിന്റെ അനുയായികളെയും കത്തിച്ചു കളഞ്ഞു. അങ്ങനെ ഹെയ്ത്തി സങ്കല്പം അനുസരിച്ച് സോംബികളുടെ കഥ അവിടെ കഴിയുകയാണ്. എന്നാൽ അന്നുണ്ടായിരുന്ന സോംബി സങ്കല്പമല്ല ഇന്ന് ഇപ്പോൾ ഈ കാലത്തുള്ളത്. അന്നത്തെ അവർ വെറും അടിമകൾ മാത്രമായിരുന്നു. നേതാവ് എന്തു പറയുന്നു അതനുസരിക്കുന്ന പാവം അടിമകൾ. എന്നാൽ ഇന്ന് നമ്മുടെ മൂവീസും മറ്റ് ഹൊറർ സീരീസും എല്ലാം അത് മറ്റൊരു രീതിയിലാണ് ചിത്രീകരിക്കുന്നത്. മനുഷ്യനെ തിന്നുന്ന ജീവികൾ, മനുഷ്യനെ തിന്നുന്ന മനുഷ്യന്മാർ എന്ന രീതിയിലാണ് സോംബീസ് ഇന്ന് കാണപ്പെടുന്നത്. അപ്പോൾ ഇത് ഉള്ളതാണോ ഇല്ലാത്തതാണോ എന്ന് ശാസ്ത്രം ഇതുവരെ ഒരു ഉത്തരം നൽകിയിട്ടില്ല. എങ്കിലും ഒരു 1983 ഒരു സയന്റിസ്റ്റ് ഇത് ഉള്ളതായി സ്ഥാപിച്ച് കുറച്ച് പരീക്ഷണങ്ങളും കാര്യങ്ങളൊക്കെ പറഞ്ഞതായിട്ട് രേഖകളിലുണ്ട്. അപ്പോ എന്തായാലും സോംബീസിന്റെ കഥയാണ് ഇന്ന് നമ്മൾ കാണാൻ പോകുന്നത്. അസ്സലാമു അലൈക്കും ഗായ്സ്, വെൽക്കം ബാക്ക് ടു അവർ ചാനൽ. അങ്ങനെ മറ്റൊരു കിഡിലെ റിയാക്ഷൻ വീഡിയോയിലേക്ക് ഏവർക്കും സ്വാഗതം. ഇന്ന് നമ്മൾ റിയാക്ട് ചെയ്യാൻ പോകുന്നത് സോംബീസിന്റെ കഥ. സോംബീസിനെ കുറിച്ചൊരു കിഡിലൻ ഷോർട്ട് ഫിലിം ഇറങ്ങിയിട്ടുണ്ട്. അതാണ് നമ്മൾ ഇന്ന് റിവ്യൂ ചെയ്യാൻ പോകുന്നത്, റിയാക്ട് ചെയ്യാൻ പോകുന്നത്. അത് ഇറങ്ങിയിരിക്കുന്നത് റൗണ്ട് ടു ഹെൽ എന്ന് പറഞ്ഞ യൂട്യൂബ് ചാനലാണ്. കുറെ അടിപൊളി കണ്ടന്റ്സ് തരുന്ന യൂട്യൂബ് ചാനലാണ്, ഹിന്ദി ചാനലാണ് കേട്ടോ. കിഡിലൻ വീഡിയോസ് ആണ് ഒരുപാട് ഇഷ്ടപ്പെട്ടു. ഹിന്ദിയിൽ ആദ്യമായിട്ടാണ് നമ്മൾ റിയാക്ട് ചെയ്യാൻ പോകുന്നത്. അപ്പൊ ആ ഒരു എക്സ്പീരിയൻസ് നിങ്ങൾക്കായിട്ട് ഇവിടെ പങ്കുവെക്കുകയാണ്. അപ്പോ എല്ലാവരും സ്കിപ്പ് ചെയ്യാതെ കാണാം, കാരണം ഭയങ്കര ഒരു ഇന്ററാക്ഷൻ, ഒരു ലെങ്തി ഷോർട്ട് ഫിലിം ആണ്. ഭയങ്കര ഇൻട്രസ്റ്റിംഗ് ആണ്, നമ്മളിങ്ങനെ ഇരുന്നു പോകും. അങ്ങനത്തെ ഒരു സാധനമാണ്. നിങ്ങളും അങ്ങനെ ഇരുന്ന് കാണുക, ഫുള്ള് കാണുക, കണ്ടിട്ട് അതിന്റെ ആ ഒരു ഫീല് കൊള്ളുക. എന്താണ് അതിൽ കണ്ടന്റ് എന്ന് മനസ്സിലാക്കുക. മർഡർ പോലെയൊക്കെ തോന്നുന്നുണ്ടല്ലേ. ഡാർക്ക്, ദോസ് ഇലാസ് കിലെ സർ ബാഹർ ഓപ്പറേഷൻ ഡിലിറ്റർ നോ വാക്സിൻ എന്തുണ്ട് ഹോസ്പിറ്റൽ സെ ലാതെ ചുരാകെ ബെത്തോ. सर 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 आपको सर कोई गलत फहमी होगी. चिंटू ने चिंकी है सर, ये कोई लाशें वाशे नहीं बेचता सर. ये तो क्या करता है? देता हूँ साहब. मतलब क्या देता है? वही साले बदतमीज. अबे पैसों के लिए क्या करता है? पैसों के लिए ही तो देता हूँ साहब. पैसे ही चाहिए तो बिंजो से खेल के जीत लेना. അതൊരു പ്രൊമോഷൻ, ഒരു ഒരു സ്റ്റോറി പോലെ ഒരു പ്രൊമോഷൻ ചെയ്തേക്കാണ്. ലൂഡോ, റമ്മി, കാരം, വേൾഡ് ക്രിക്കറ്റ് ചാമ്പ്യൻഷിപ്പ് ജൈസെ ഓർ ഭി ബഹുത് സാരേ ഗെയിം ജിന്നെ ഖേൽ കർ തു ലാഖ് റുപ്പെ കമാ സക്താ ഹൈ ഡെയിലി. കൈസെ യെ ദേഖോ, ये जीत गया 15,000 रुपए. अबे यार ये तो बहुत सही है बे. तेरी कोई फैंटेसी है? हाँ है, मुंह में लेके फेमस होना. अबे असलील मैं वो फैंटेसी की बात नहीं कर रहा, मैं क्रिकेट फैंटेसी की बात कर रहा हूँ. में वो भी है, बिल्कुल फ्री है. वो बात तो तेरी ठीक है, ये जीते हुए पैसे हमारे अकाउंट में कैसे आएंगे? बिल्कुल सिंपल है, पेटीएम और यूपीआई अपने अकाउंट में ले सकते हो. अबे ये तो बहुत सही है, अभी डाउनलोड करता हूँ. अभी डाउनलोड करने पर 50 रुपए फ्री मिले. चल बे, चल तू घर चल. Yeah.
वाला साउंड इफेक्ट। टू ईयर लेटर फ्लैशबैक ആണ് അപ്പോൾ കണ്ടത്। ചോരക്കറ ഭയങ്കര ഒരു നിഗൂഢത ഫീൽ ചെയ്യണ ബാക്ക്ഗ്രൗണ്ട് ഒക്കെ കൊടുത്തേക്കുന്നത്। നല്ലൊരു കാട്ടിലാണ് അവരുടെ ആ ഒരു സിറ്റുവേഷൻ കാണിക്കുന്നത്। सर मैडम सर क्या सर आपको अभी भी लगता है कि हम जैसे लोग बचे होंगे यहाँ पर? सर एक बात और, आपको जरा भी रहम नहीं आता इन पर? तू टेंशन मत ले, मैं तुझे बचा लूंगा। अबे जल्दी आ यार, आ रही हूं। अबे थोड़ा जल्दी आ, अबे फुल स्पीड पे आ। अबे यही है मेरी फुल स्पीड। अब सुन मेरी बात। बता। रहने दो बता। हम लोग परन्तु यार वो इंट्रो ले। अंदर रियल आइटम जो शॉर्ट फिल्म ली ग्रेट है ये मारो। इंगेने यार इंगेने क्या आये क्या? इन्ह आने ज़ोंबीज़ ने बच्चे और बरेंगे। मूवीज़ लेकर पंडित दौड़ते इंगेने आने कांग्रेस। എഡിറ്റിംഗ് ബിജിഎം കൊടുത്തിരിക്കുന്നത് അവരും നല്ല ഷോട്ടായിരുന്നു। कौन है और नाम क्या है इनका? इनका? इसका? गुरुजी हूँ मैं इसका। ट्रेनिंग चल रही है इसकी ज़ॉम्बियोज़ को मारने की। पिछले 2 सालों में 200 बार ज़ॉम्बियोज़ से बचा चुका हूँ इसको। बड़ी खुशी हुई इतने साल बाद इंसानों से मिलके। हमें भी। वैसे हम जा कहाँ रहे हैं? हेलो सर, मुझे आपको ये बताते हुए बहुत ही खुशी हो रही है कि मैं पूरे 2 साल स्टार्टिंग प्रमोशन वापस आ गया हूँ। तो जैसे ही आपको ये मैसेज मिले मुझे कॉल करें। हाँ बेटे, आप बता क्या नाम है तेरा? अबे लड़ू नाम बता अपना। और ये किसी लड़की बाजी के केस में पिटकाया गया? लगता है ऐसे नहीं मानेगा तू। तेरे लिए लट ढूंढ के लाना ही पड़ेगा। रुक जा। इतनी नॉलेज तो तुम्हें होनी चाहिए कि ज़ॉम्बी के सर पर गोली मारो वो तभी मरते हैं। अबे जाहिल मुझे क्यों बांध दिया? जल्दी खोल, आसपास ज़ॉम्बीज़ हैं। क्या ज़ॉम्बीज़? साले तूने जिंदा इंसान मारा और मैं कसम। अबे जल्दी खोल, आ गया तू, जल्दी खोल। अबे जल्दी खोल, नीचे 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 नीचे। अरे ये तो हमला करने वाला है। तू मत जा, गुरुजी को भेज। गुरुजी? हाँ हाँ गुरुजी, जिन्होंने तुझे सिखाया। गुरुजी ना रहे हैं तो ओ, हाँ हाँ इन्होंने तो सिखाया मुझे। गुरुजी लो जाओ मारो। अबे जल्दी खोल। ऐसो साहब
दिसंबर के महीने में कहाँ होली खेल के आ रहा हो? तो होली देख रहा, गोली मार उसके। सर गुजिया खा रहा हूँ सर, देखो कलर नहीं लगवाऊंगा, एलर्जी है कलर से। इधर अरे मैया चढ़ा जा रही है। अरे सर അതിനെ തലക്ക് വെടിവെക്കണം. സൂം ഓഫീസിന്റെ തലക്ക് വെടിവെച്ചാലാണ് അതിന് ഒരു കേക്കുള്ളൂ. मॉडिफाइड सेमी ऑटोमेटिक विन 94? यस। तो पहले क्यों नहीं यूज करा लंगड़े? आ कुत्ते पिटिकना अदले अद गन्ना ने तुमने ऐसे सांप को मार दिया? मैं जो मेरे इंसान हूं अब नल्ले रु रोल आटा से करना अब वो इंसान नहीं रहे ज़ॉम्बी थे। ज़ॉम्बी तुम भी ज़ॉम्बी, ये भी ज़ॉम्बी, क्या होता है ज़ॉम्बी? वही जो इंसानों को खाते हैं। यकीन ना हो तो मुझे ट्राई कर लो। इंसान इंसान आदा तो मनुष्य ने मनुष्य क्या नाम है तुम्हारा? डॉक्टर डेविड। हमारी टीम मजबूत हो रही है, हो जाएगी, हमारे साथ चलोगे? ठीक है। इधर ये तो सच में मां से मेरा नाम एंथनी है और ये लंगड़ा हेलो केशन से नल रसल है और ये एडम सर जो एफबीआई में थे। ये साला मुझे शुरू से ही बैंक वाला लग रहा था। जब भी बैंक जाओ इस काउंटर पे हमेशा जो लंच टाइम रहता है इनका, रात को भी बीवी से कहते होंगे बेबी लंच टाइम है कल करेंगे। मैं लंगड़े एफबीआई में था, एसबीआई में ना था चूतिए। रुको रुको तुम ठीक थे, मुझे भी अपने साथ ले लो। सुनियो मेरी दोनों टांगे टिक नहीं पाती। टिकी तो पड़ी है दूसरी। अरे मैं बीच वाली की बात कर रही हूँ, कोई नुस्खा उसका हो तो बता दो हकीम साहब। हकीम ना हूँ भोसड़ी के, जेनेटिसिस्ट हूँ। वो क्या होता है? जो ह्यूमन जीन्स पर रिसर्च करते हैं। अगर हम लोग टर्मिनल तक पहुंचे तो हमें ज़ॉम्बीज़ से कोई खतरा नहीं होगा। आज की रात हम यहीं रुकेंगे, मैं पहरा दूंगा, तुम लोग सो जाना, ठीक है? चेक करता हूँ। मैं जाता हूँ। हम पुलिस ही हमें आना। सुनो, ये पहरा देना, चेकिंग करना, ये हमारा काम है। और ये जो तुम्हारे बीच में ये क्या नाम है इसका, जो भी है एडम सैडम, इसका काम नहीं है। आज से मैं इस टीम को लीड करूंगा, मैं तुम्हें बचाऊंगा, क्योंकि बहादुरी का दूसरा नाम मनोज। बहादुरी मनोज ഭയങ്കര ലീഡർ ആവുന്നു പറഞ്ഞിട്ട് അവൻ ആദ്യം പോകുന്നത് കണ്ടേ ഭയങ്കര ये होता है दिमाग, ये होती है असली लीडर की पहचान। कोई ज़ॉम्बी मुझे टच। पीछे पीछे पीछे
വരാന്നുള്ളൊക്കെ മറന്നുപോയി. इतनी तेज थोड़ी भाग लेगा इंसान थोड़ी. अरे बहनचोद ये क्या है, इम्पॉसिबल. देखो एंथनी, ये जोम्बी जो होते हैं ये ब्रेन डेड होते हैं. ये ब्रेन डेड क्या होता? ब्रेन डेड मतलब ये हम इंसानों की तरह हरकतें नहीं कर सकते, ये पेड़ पर नहीं चढ़ सकते, ये दौड़ नहीं सकते, ये कूद नहीं सकते, ये सोच भी नहीं सकते. जूते का यूज कर सकता क्या? क्या मतलब? मतलब 8 नंबर का जूता घुमा के मार सकता क्या? इम्पॉसिबल. मैंने भी ये कहा था खाने से पहले. क्या? कुछ नहीं, बहुत आगे जाना है अभी, पर रात होने से पहले पहले ठिकाना भी ढूंढना है रुकने का. अपन ज़ोंबी अल्ला. डॉक्टर साहब, क्या ये ज़ोंबी चला सकते हैं? एडम पागल हो गए होगे तुम. एडम सर, टैटू बढ़िया लग गया गाल पर आपका 7 नंबर का. अबे 8 नंबर का है. पर गाल पे क्यों बनवाया, कंधे पे बनवाते. अपना काम कर लंगड़े. कन्निकलम मणकलम. एडम सर, आज नाश्ते में ब्रेड जैम लगा दियो. मैं ब्रेड जैम नहीं लूंगा, मैं एक हाफ फ्राई आमलेट लूंगा. मैं बस 4 काव और 2 लॉग पीस लूंगा. भोसड़ी के खुद की एक पूरी ना है और लेग पीस 2 मांग रिया तो एक दे दो. लेग नेक, नेक, नेक। लंगड़े, तेरे बाप ने तो यहाँ KFC की ब्रांच खोल लगी है ना. अरे ब्रेड जैम वाला कौन था? जी मैं. ब्रेड जैम खाएंगे, ब्रेड, ब्रेड जैम खाएंगे. तेरी गांड जैम कर दूंगा. बावर्ची लग रहा हूँ ना मैं. ये गोवा की ट्रिप चल रही है, ये गोवा की ट्रिप है. मैं बावर्ची हूँ है ना. यहाँ 2 साल से बिना नमक के उबले हुए चावल खा रहे हैं. ब्रेड जैम खाएंगे. दे दोगे तो खा लेंगे. अबे कैसा लीडर है ये, जो तुम्हें एक वक्त का खाना भी नहीं दे सकता. एक से एक VIP चीज मिलेगी खाने को. 2 साल से न खाई रस मलाई. हमारे लीडर मनोज भाई. 2 साल से न खाई रस मलाई. हमारे लीडर मनोज भाई. 2 साल से न खाई रस मलाई. हमारे लीडर मनोज भाई. बस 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 बस, रख दो अपने अपने. जा कहाँ रहे हो? राज्य रास्ते में मॉल पड़ा था, वहाँ से खाना लेने. वहाँ मत जाओ, वहाँ खतरा है. अबे ओ, तेरी फटती होगी, तुझे मालूम नहीं है बहादुरी का दूसरा नाम मनोज है. ये साला एडम समझता क्या अपने आप को? बना फिरा है लीडर का फलान, इसे मालूम नहीं है बहादुरी का दूसरा नाम मनु. एडम सर, एडम सर बचाओ. Oh.
छोड़ दो मुझे, छोड़ दो मुझे, मुझे छोड़ दो प्लीज, मुझे छोड़ दो, मुझे छोड़ दो, छोड़ दो मुझे, छोड़ दो मुझे प्लीज। अरे भैया एडविन सर, मनोज भाई, मनोज भाई आ गए। ये होते हैं असली लीडर। इतना बैग भर के सामान लाए, इनसे चला भी नहीं जा रहा। स्टॉप, वर्दी कहाँ है तुम्हारी? इन्फेक्टेड है ये। अबे नहीं हूँ। काटा है पीछे? अबे नहीं काटा है। खून निकल रहा है? देखिए काटने से खून निकलता है क्या? अरे फिर से नहीं मिली रसमलाई? गाड़ मरवा गया है मनोज भाई। अरे फिर से नहीं मिली रसमलाई? गाड़ मरवा गया है मनोज भाई। अरे फिर से नहीं मिली रसमलाई? गाड़ मरवा गया है मनोज भाई। अरे एडम सर, अरे आप भी हमारे लीडर। मनोज भाई कोई सेल रिस्पेक्ट है नहीं है, देकर आ गए। अबे गांड तो रिकवर हो जाएगी, जान ना होती। डॉक्टर साहब ऐसा भी कर सकते हैं कि ज़ॉम्बी? नहीं, कितनी बार बताऊं ये ऐसा कुछ नहीं करते, ये ब्रेन डेड होते हैं। हाँ ये ब्रेन डेड होते हैं। रुको, इनके लोले हमेशा छोड़ जाते हैं। अरे रुको, लंगड़ा लांग गया। मैडम सर बोलो। रुको एडम, सेफ है वो, ज़ॉम्बी ऊपर नहीं चढ़ सकते। मुझे मालूम है ये नहीं चढ़ सकते, ब्रांड डेड है। ब्रांड डेड है। ज़ॉम्बी के आज मोड़े को तुम पीछे से करा मत ला। वैसे अगर आप आया, चेया मत ला, मैं अपना सांस के। ज़ॉम्बी चेया। अभी भैया बचा। बताए थे आज ज़ॉम्बी आवन चांस ला। ये भोसड़ी का कैसा ज़ॉम्बी है ऊपर चढ़ रहा सीढ़ी लेकर? अबे डॉक्टर, अबे भोसड़ी का ये कैसे ब्रांडेड है, ये तो चल दिया। अरे ये तो बॉय वाला जिसने मेरी मारी थी। अरे नहीं, ये बहन का लड़ा वो है जिसने मेरे 8 नंबर का जूता घुमा के मारा। किसके सर? किसी के तुम्हारा होगा। मुझे लगता है इसके ज़ॉम्बी बनने से पहले किसी ज़ॉम्बी ने इसके ऐसी जगह काटा होगा जहाँ हड्डी नहीं होती। ऐसी कौन सी जगह जहाँ हड्डी नहीं होती? ओह यहाँ काटा है। अरे नहीं नहीं, यहाँ नहीं काटा, मैंने पूरा ले रखा इतना लंबा। एडम सर, अरे बचाओ एडम सर। अरे एडम, अबे जल्दी आना लगले, प्यार करिया। अबे तैनर या साले दूसरी भी गई। टूटी नहीं थी, सिर्फ हल्की सी मोच थी इसमें। हकीम जी ये वाली और ठीक कर दो। पोलियो है उसमें भोसड़ी के। ये कैसा ज़ॉम्बी था? सारी हरकतें तो इंसानों वाली थी। इंसान ही था वो। तो उस भोसड़ी का तो ज़ॉम्बी कुछ कह क्यों नहीं रहे थे? उसका गेटअप और मेकअप देखा तुमने?
वो हमारा चूतिया बना रहा था। मेरे पास एक प्लान है, क्यों ना हम लोग भी ज़ॉम्बीज़ का गेटअप लें और इनके बीच में जाकर देखें। बढ़िया तो लग रहा हूँ ना, एकदम ज़ॉम्बी की तरह। हाँ बढ़िया लग रहा है, आवाज़ और निकाल ले। थोड़े अंडे ऐसे चल रहे हैं। अरे सर, ये तो हम ही घूर रहे हैं। ये तो हमारी तरफ ही आ रहे हैं। बहुत बढ़िया लेकर प्लान भाई। सर मैं मरने से पहले आपको कुछ बताना चाहता हूँ। आप नमक के उबले हुए चावल बड़े सुपर बनाते हो। मैं भी कुछ बताना चाहता हूँ तुम्हें। मैं लंगड़ा नहीं हूँ, बस एक्टिंग करता हूँ लंगड़ा होने की, ताकि लोग बार मुझे अपने साथ रखे और मैं बचा हुआ रहूँ। जब जोम्बी ने मेरी मॉल में मारी थी ना, मैंने डरने की बजाय बहुत इंजॉय किया था। मेरी जोम्बी से बहुत ज्यादा भटती है। ये तो मैं ग्रुप में टॉप बनने के लिए करता हूँ। खुदा कसम सबसे ज्यादा डर लगता। मैं भी कुछ बताना चाहूंगा। ये सब जो शुरू हुआ है ना, ये सदबीर तुम लोग मेरा पीछा मत करो बहनचोद। कौन हो तुम? मेरा नाम पीटर है, मैं पीटर हूँ। पीटर तुम इंसान ही हो ना? नहीं, लंड का हाथी हूँ। मतलब? मतलब तेरी गांड में बामन गज का लंड। हम लोग दक्षिण की ओर जा रहे हैं, जहाँ अभी भी कुछ लोग सेफ हैं। हमें वहां तक जाना है। नहीं, ऐसी कोई अरे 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 पीटर रहने दो, पीटर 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 छोड़ो, पीटर छोड़ो, पीटर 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 बस तेरी मां की चूत। तुम अगर हमारे साथ नहीं आना चाहते तो अब तक हमें क्यों बचा रहे थे? मैंने तुम्हारी जान नहीं बचाई, और भला मैं क्यों जाऊं, मेरी तो दुनिया यही है। आ आविनो तो कुट्टी से सब नहीं सदा ഞാൻ നിങ്ങളെ രക്ഷപ്പെടുത്തിയതല്ല എൻ്റെ ദുനിയ ഇതാ ഇൻഫെക്റ്റഡ് ബന്ദൂക് നീചെ രഖ ആഡം നെ ഏക് ബാർ ബന്ദൂക് ഉഠാ ലി ഫിർ നീചെ നീ രഖതാ ക്യോ ഗാണ മേ രഖതാ ഫിർ पीटर हट जाओ, मार दो मुझे एडम सर। शमशीर तू मुझे पहले बता देता तो मैं तेरी दूसरी डांग काट देता। तो फिर क्या लैंड पे चलता है? बड़ा बदतमीज लड़का। क्यों, तेरी क्या गांड मार ली थी मैंने? गुड बाय। रुको, मैं तुम्हारे साथ चलने के लिए तैयार हूँ। पक्का? पर मेरी एक शर्त है। क्या? तुम इसे नहीं मारोगे। अब हमें ज़ॉम्बी से डरने की जरूरत नहीं है, पीटर हमारे साथ है। पता है शमशीर मुझे ज़ॉम्बी कुछ क्यों नहीं कहते? क्योंकि मैंने कभी किसी को मारा नहीं। और एक बार मुझे एक ज़ॉम्बी हालू? मैडम सर, आज तो स्पेशल डे है, कुछ स्पेशल हो जाए। चिकन कोफ्ता बिरयानी और रोड़ा चावल और रसमलाई हो तो मजा आ जाए। और वही रसमलाई खिला के तेरी गांड मार दूँ तो कितना मजा आएगा। मेरी मार दो, रसमलाई भी ना लूंगा। फड़ियों के उबले हुए चावल बना रहा हूँ, कोई बिना नमक के। यही खिलाता रहेगा क्या? अरे यही खाएंगे सब, कोई फरमाइश नहीं करेगा। और डॉक्टर साहब तुम्हारी बहुत फरमाइश आ रही है, सुनने मारिया।
खालू कहाँ थे आप? खाला कैसी? खालू मजाक में लिया करो उनकी गाली को, और बहन का लड़ा कोई गाली भी नहीं होता। याद आती है खाला की मुझे। आओ नए दोस्तों से मिलाता हूँ आपको। ये है मेरे खालू केविन पीटरसन। खालू ये है डेविड डॉक्टर। खालो मेहमानदारी तो तमीज से कर लो खालू की। ए एडम नाश्ता लगा खालू के लिए। कैसा लगाऊं नाश्ते में? दमदार होगा या रोस्टेड एंथनी है? या मलाई मार के ये डॉक्टर? खालू शुद्ध शाकाहारी हैं। वेजिटेरियन जोंबी? खालू ने अपनी पूरी जिंदगी सिर्फ पत्ते खाए हैं। तेरी माँ की चू। किस बात पे मारा एडम सर? ये बैठने लायक भी है तो आया मैं। तेरे लंड के चावल नहीं, चावल के नाम पर गर्म पानी पिला हुआ। ठीक है खालू, अपना ख्याल रखियो और खाला का भी। ठीक है खालू। ना खालू इसकी जरूरत ना है। अरे हर बार का खालू ये आपका यार। ठीक है खालू तुम जाओ, टाइम पे इंसान खाते रहिए। मैं आता तुम्हारे साथ, पर मैंने जुबान दे रखी है इनको। जाओ खालू। അവർ ക്രിയേറ്റ് ചെയ്തൊരു സംഭവമാണെങ്കിലും വല്ലാത്തൊരു ചിന്തയാട്ട, എല്ലാ സമയത്തും മനുഷ്യനെ തിന്നുകൊണ്ടിരിക്കുക इसको कांप क्यों रहा है? मैं फट गया एडम सर। मैं फटा है इसकी गांड फटी है। एडम की हालत बहुत ही क्रिटिकल है, उसे ब्लड की जरूरत है। तुम लोगों में से किसका ब्लड ग्रुप ए बी निगेटिव है? एडम फिकर मत करो, तुम ठीक हो जाओगे। तुम लोग जो भी हो यहाँ से जल्दी निकलो, ज़ॉम्बीज आ रहे हैं। वैसे तुम जा कहाँ रहे हो? दक्षिण की ओर। दक्षिण मतलब टर्मिनल की तरफ? अब वो टर्मिनल नहीं रहे। तुम ये कैसे कह सकते हो? क्योंकि मैं वहीं से आ रहा हूँ। तेरी माँ की चू। इसे क्या हुआ? तूने दो ज़ॉम्बी मारे क्यों? फिर क्या करता? रसमलाई बांटता उन्हें। शमशेर! अबे अबे डॉक्टर साहब, सेम टैटू, आठ नंबर वाला जो एडम सर के गाल पे। जल्दी उठो, यहां से हमें निकलना होगा। सुनो, तुम लोग मुझे यहीं छोड़ जाओ। नहीं एडम, हम तुम्हें छोड़कर नहीं जाएंगे। तुम्हारा मकसद दक्षिण जाना था, हम तुम्हें लेकर जाएंगे। अब वहां पर टर्मिनल है या नहीं? हाँ सर, हम ना जाएंगे तुम्हें छोड़कर। रुको, ना सीडर कहाँ है? पीटर शमशीर को ढूंढने निकला है।
आज नहीं भागोगे? नहीं सर, आज हम और तेज भागेंगे। और तेज भागेंगे। इधर हाँ, आते रहो आते रहो, इस बार कुछ तीखा खाओ। ये रंडी रोना बंद कर दो, आज से मैं तुम्हारा लीडर हूँ। एडम डरपोक था, लैंडी था, भूल जाओ उसे। आज से मुझे टीम में सभी लोग फुर्तीले चाहिए। बाज जैसी निगाह, चीते जैसी फुर्ती, शेर जैसी दहाड़ और सुअर जैसी काया। वो तो तुम्हारी है। आज से सब मेरी लीडरशिप में चलेंगे, मेरी कमांड सुनेंगे। देखो मेरी फुर्ती। भाईजान, बिग फैन भाईजान, अबे भोसड़ी का बच्चा। भाईजान, हिरन, डॉक्टर साहब, एडम सर थे, खाने को तो मिल जाता था, नमक के उबले हुए चावल ही सही, और जब से ये सुअर आया है भूखे मर रहे हैं। आज इंटरनेट होता तो मैं बिंजो ऐप पर गेम खेलकर पैसे कमा लेता और तुम सबको खाना खिला देता। इन पैसों की बात कर रहे हो तुम? इन पैसों की कोई कीमत नहीं है, जो सिर्फ खून और मुंह पूछने के काम आते हैं। अबे यार, खाना खिलवा दोगे क्या? देखो ये है सुअर की बातें, चलो खिलाते हैं। रुको, भोसड़ी को पक्के दोग ले हो, एडम होता तो एकदम सुन लेते। मटकाऊं मैं कमरिया धीरे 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 धीरे, सैया जी सामने बैठे जाम मेरे धीरे धीरे, विस विस की डब्लू डबल ई टी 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 डी, ओ मेरे नोटी सैया जी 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 जी। जिंदगी जुआ है, जुए से पैसे कमाने दे, म्यूजिक बनाने दे, टुक टुक नहीं खेलूंगा, सीधा छक्का लगाने दे। है गर्मी, है गर्मी, है गर्मी, आजा। तुझे पता है मुझे ज़ॉम्बीज़ कुछ क्यों नहीं कहते? क्योंकि बहुत पहले किसी ने मुझ पे एक्सपेरिमेंट किया था लैब में, एक बेहोश करके ये दुनिया खत्म होने से पहले। खैर तू मालिश कर। मैंने तुम्हें बताया नहीं, दुनिया में ज़ॉम्बीज़ हैं, ये मेरे ही एक्सपेरिमेंट का नतीजा है। तूने पूरी दुनिया खत्म कर दी। मेरी पूरी बात सुनो, हम लोग बच सकते हैं। मैंने दो एक्सपेरिमेंट किए थे, दो केमिकल थे, जिसका एक नतीजा ये ज़ॉम्बीज और दूसरे का ये पीटर, इसीलिए इसे ज़ॉम्बीज कुछ नहीं कहते। अगर हम वो केमिकल ले आए तो हम सबको बचा सकते हैं, लेकिन उसके लिए हमें पीटर की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि लैब पर ज़ॉम्बीज का बहुत ज्यादा खतरा है। पीटर, तुम हमारी हेल्प करोगे? I don't know.
पीटर के आते ही सबसे पहले वैक्सीन मैं लगाऊंगा। वो बात तो ठीक है, पर ये एक्सपेरिमेंट करे क्यों था? मैं मुर्दों को जिंदा करने की वैक्सीन बना रहा था ताकि अमीर लोग उसे खरीदें और मैं इस दुनिया का सबसे अमीर और महान वैज्ञानिक बन जाऊं। अबे भोसड़ी के, मुर्दों को जिंदा करने के लिए बना रहा था ये जिंदों को मुर्दा? डाउनलोड करो, वहां पर 70 से ज्यादा गेम है जिन्हें खेलकर आप जीत सकते हो लाखों रुपए डेली। और वहां पर एक आईफोन कॉन्टेस्ट भी चल रहा है जहां पर आपको गेम खेलने पर मिलेंगे पॉइंट्स, और सबसे ज्यादा पॉइंट्स वाले को मिलेगा मंथ में एक आईफोन 12 यानी कि मंथली स्कोरर को। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में, जाकर डाउनलोड करो विंजो को। तेरी मां की चू, तूने दो रसमलाई खाई क्यों? വീഡിയോ എടുക്കുമ്പോഴത്തേക്കും ഒരുപാട് കണ്ടന്റുകൾ അവരുടെ ചാനലിൽ വരുന്നുണ്ട്, അപ്പൊ ഇത് നല്ലൊരു എക്സ്പീരിയൻസ്. ഞങ്ങൾ ഇതുവരെ ചെയ്ത റിയാക്ഷൻസിൽ നല്ലൊരു ഡിഫറെന്റ് ആയിട്ടുള്ള ഒരു റിയാക്ഷൻ ആണെന്ന് പ്രതീക്ഷിക്കുന്നു. നല്ല ലെങ്തി ഉണ്ട്, അപ്പൊ നിങ്ങൾ എല്ലാവരും ഇത്ര നേരം ഞങ്ങളുടെ കൂടെ ഇരുന്ന് കണ്ടു എന്ന് പ്രതീക്ഷിക്കുന്നു. നമ്മുടെ വീഡിയോയും ആരെങ്കിലും ലൈക്ക് ചെയ്യാൻ വിട്ടുപോയിട്ടുണ്ടെങ്കിൽ ഇപ്പൊ തന്നെ ലൈക്ക് ചെയ്തോളൂ കേട്ടോ. പിന്നെ എന്നാ മാത്രമാണ് നമ്മുടെ വീഡിയോസ്, നമ്മുടെ റിയാക്ഷൻസ് മറ്റുള്ള ആളുകളിലേക്ക് എത്തുള്ളൂ. എന്നാ മാത്രമാണ് നമുക്ക് ഇനി ചെയ്യാൻ തോന്നുള്ളൂ. അപ്പൊ നിങ്ങളുടെ എല്ലാവരുടെയും കമന്റും പോസിറ്റീവ് നെഗറ്റീവ് ആയിട്ടുള്ള കമന്റ്സും റിയാക്ഷൻസും എല്ലാം നിങ്ങൾ അറിയിക്കുക. ജസ്റ്റ് ഈ വീഡിയോയെ കുറിച്ച് ഇപ്പൊ നമുക്ക് തോന്നിയ ഒരു കാര്യം പറയാം, പൊളി എഡിറ്റിംഗ് ആണ്, പൊളി സൗണ്ട് എഫക്ട്സ് ആണ്, ക്യാമറ എല്ലാം നല്ല രീതിയിൽ ചെയ്തിട്ടുണ്ട്. ഇത് ഈ ഒരു കണ്ടന്റ് ഇതേപോലെ ബോറില്ലാത്ത രീതിയിൽ കൊണ്ടുവരാൻ അവർക്ക് സാധിച്ചിട്ടുണ്ട്, അത് തന്നെ വലിയൊരു വിജയമാണ്. ഇനി എന്റെ ബാക്കി പാർട്ടിന് വേണ്ടി നമുക്ക് വെയിറ്റ് ചെയ്യാം. സോ അൻടിൽ ദെൻ, ബൈ ഫ്രം മിസ്ന ആൻഡ് ഷഫീഖ്. ബൈ.